नमस्कार। आज हम सब पैनल वायरिंग डायग्राम के बारे में चर्चा करेंगे। ये किन कंपोनेंट से मिलकर बना होता है और विद्युत मशीन को क्यों जरूरत रहती है इन चीज़ों के लिए, इस पर चर्चा करेंगे। ये मेनली बहुत सारे कंपोनेंट से मिलकर बना होता है, जैसे मेन, फ्यूज यूनिट। दूसरा बोल सकते हैं अपन सर्किट ब्रेकर फॉर लार्ज मशीन। थर्ड, रिलेज और मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट कह सकते हैं। जैसे कि एमीटर, वोल्ट मीटर और इंडिकेटिंग लैंप। ये बहुत टाइप के हो सकते हैं। ROI मतलब मेनली ROI होते हैं लैंप। और इसके अलावा ट्रांसफार्मर, CT, PT, फ्रिक्वेंसी मीटर, बहुत चीज़ें हैं जो पैनल में लगाई जा सकती हैं। अपन इस चैप्टर में अल्टरनेटर्स, इंडक्शन मोटर, ट्रांसफार्मर और DC जनरेटर के बारे में चर्चा करेंगे। तो आज अपन एक टॉपिक लेते हैं। पहला टॉपिक वह है सिंक्रोनाइजेशन एंड पैरेलल ऑपरेशन ऑफ 3-फेज अल्टरनेटर्स। and parallel operation of 3-phase alternator। इसमें क्या होता है, जब एक अल्टरनेटर बस बार से जुड़ा हो और दूसरा किसी अन्य अल्टरनेटर को भी बस बार से जोड़ा जाए, एक फेज सीक्वेंस और फ्रीक्वेंसी पर जोड़ दिया जाए, तो उसे दूसरे अल्टरनेटर को पहले अल्टरनेटर के समांतर चलना कहते हैं। तो बात करते हैं इसके एडवांटेज क्या होते हैं। एडवांटेज ऑफ पैरेलल ऑपरेशन। पहला है, फर्स्ट, कम क्षमता के अल्टरनेटर्स होते हैं, उनको समांतर क्रम में जोड़कर अधिक शक्ति उपलब्ध कराई जाती है। दूसरा है फ्लेक्सिबल ऑफ ऑपरेशन, मतलब कि मांग के अनुसार किसी अल्टरनेटर को सिस्टम में जोड़ा या हटाया जा सकता है। कि मांग के अनुसार किसी अल्टरनेटर को सिस्टम में जोड़ा या हटाया जा सकता है। थर्ड, मान लो मतलब मशीनों का रख रखाव में सुविधा।
इजी मेंटेनेंस। जिस समय लोड डिमांड हो लोड की, उस शेड्यूल के अनुसार उसकी मेंटेनेंस की जा सकती है ताकि मशीनों को ब्रेकडाउन नहीं हो। और फोर्थ है पावर प्लांट होते हैं, उनकी क्षमता में विस्तार करना। कैसे होएगा? अगर किसी पावर प्लांट की क्षमता बढ़ाना हो तो उसकी सुविधा के अनुसार नए अल्टरनेटर को पुराने सिस्टम के पैरेलल में जोड़ दिया जाता है। यही होता है। अब बात करते हैं सिंक्रोनाइजेशन क्या होता है। यह एक अल्टरनेटर को किसी दूसरे अल्टरनेटर को एक कॉमन बस बार के समांतर क्रम में जोड़ने को सिंक्रोनाइजेशन कहते हैं। इसकी क्या क्या कंडीशन होती है? कंडीशन पहली क्या होगी? इनकी है वोल्टेज बस बार बराबर होनी चाहिए। जो इनकमिंग वोल्टेज आ रहा है, इनकमिंग अल्टरनेटर आ रहा है, उनकी बस बार वोल्टेज समान होनी चाहिए। के बराबर होनी चाहिए। दूसरा, जो इनकमिंग अल्टरनेटर है उसकी फ्रीक्वेंसी बस बार की फ्रीक्वेंसी के बराबर होनी चाहिए। फ्रीक्वेंसी भी सेम होनी चाहिए। थर्ड, जो इनकमिंग अल्टरनेटर है उसका फेज जो पहले से लगा हुआ है, जो बस बार का फेज है उसके सेम होना चाहिए, फेज फ्रीक्वेंसी बराबर होनी चाहिए। फोर्थ, जो इनकमिंग अल्टरनेटर है वो जो पहले से लगा हुआ अल्टरनेटर है या बस बार का वोल्टेज जो फेज सीक्वेंस है समान होनी चाहिए। उसका फेज सीक्वेंस सेम होना चाहिए। बस यही कंडीशन है सिंक्रोनाइजेशन के लिए।